अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल। आज मैं आपको ऐसी मेडिसिन के बारे में बताना चाहूँगा कि जिसका नाम है फ्लू एज सैकेट। ठीक है, ये पाउडर फॉर्म में दस्तयाब है। इसका एक साशा आप एक कप नीम गर्म पानी में डालें और सुबह शाम इस्तेमाल करें। ये नज़ला ज़ुकाम और बुखार के लिए सबसे बेस्ट मेडिसिन है। और इसके सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि आपको अगर आपका गला भी ख़राब है तो ये इससे ठीक हो जाएगा। ठीक है, नज़ला ज़ुकाम और बुखार से जल्द आराम के लिए फ्लू इस साशे इस्तेमाल करें। ये बहुत ही अच्छी मेडिसिन